जय जगन्नाथ वेलकम बैक टू एसआर फार्मिंग ओडिशा। आम पूर्व वीडियो देखी आम फार्म विजिट कर आपण को मुझे जनई कि आम साइड कटन करवा विचिंग सिस्टम ऑटोमेटिक तापाई आम सामान मगई इक्विपमेंट सब आसी पहुँची। चलते आज ये वीडियो मुझे कौन कौन सब इक्विपमेंट लगुच तार डिटेल्स वीडियो मुझे जनइबी। जो मैंने आम ये वीडियो को प्रथम करी आसचंती वीडियो टी लाइक करंतु, सब्सक्राइब करंतु और शेयर करंतु। आपन लास्ट पर्यंत वीडियो टी देखंतु, टिके लेट हो वीडियोटा मुझे पूरा बीट बाय बीट डिटेल्स देखेबी कौन कौन सब जिनस आसी। चलतु देखा गोटे गोटे प्रथम कर अनबॉक्स करवा। प्रथम आम देखा आमर साइड कटन यहाँ हूँ सुप्रीम कंपानी 300 GSM साइड कटन। यहाँ आपन को लोकल मार्केट रे कोठी एमती मिलबनी। यहाँ आपनकर फार्म अनुसार साइज देवे, यहाँ कंपनी की ऑर्डर जीव आ कंपनी से मैन्युफैक्चर हो आपण पाखक आसब। चलो अनबॉक्स करवा, पालर क्वालिटी केमती कौन अच्छे चेक करवा। यही पालर क्वालिटी बहुत बढ़िया। यहाँ हूँ 300 GSM पाल आटा बहुत लॉन्ग लास्टिंग। यहाँ आप थरे लगे आप फार्म रे 6 ରୁ 7 वर्ष पर्यंत ये लास्टिंग कर जहाँ आमको कंपनी 4-5 वर्षर ग्यारंटी देछि। चल देखा आ यार साइज अनुसार आम विभिन्न भेराइटर पाल यहाँ आसी। देखो गोटे हूँ 8 इंच आसी, गोटे हूँ 2.5 इंच आसी। ये गोटे पालर वेट हम आमर 41 किलो 42 किलो पखापाखि। यहाँ 2.5 फुट पालर देखो। सेकेंड देखा यहाँ आमर कौन यहाँ हूँ टोचन। यहाँ हूँ 3 mm टोचन। यार वेट भी बढ़िया अच्छी, क्वालिटी भल अच्छे। आईटा हूँ आमर 5 mm टोचन। यहाँ हूँ मेन रूफ लाइन हम, मेन लाइन जीव फ्रंट सपोर्टिंग रहिबो। बहुत भल क्वालिटी अच्छे। थर्ड जिनस यहाँ हूँ आमर रोप। यहाँ हूँ 8 mm रोप। यहाँ आम 2टा फार्म 2टा बंडल मगेजी, आहरी बढ़ी पारे। यार वेट गोटा बंडल 6 ରୁ 7 केजी मध्य रहिबो। यहाँ आम पाल को सुरक्षित भाव बंधा हम। चतुर्थ यहाँ हूँ आमर हैंड विचिंग मेसीन जोटा बड़ फार्म। चलते यहाँ जल्दी जल्दी अनबॉक्स करवा। यहाँ 1800 LBS माने आप लोड जहाँ गोटे टन लोड से दे पार पाखापाखि। यहाँ भल पैकिंग कर मत पठे भल क्वालिटी पैक कराई। देखा कौ भाया मेसीन से देखो। यहाँ बहुत हेवी वेट अच्छी, क्वालिटी बहुत बढ़िया अच्छी। गियर भी भल अच्छी। यहाँ ता हैंडल देखो। हैंडविच कंपनी 1800 LBS। ये 11 वर्ष मैन्युफैक्चरिंग होती। बहुत भल क्वालिटी। नेक्स्ट चलो देखा छोट फार्म हैंड विचिंग मेसीन। यहाँ हूँ 1200 LBS। यहाँ भी 2टा पाखक आसी। ये भी से वेट अच्छी। यहाँ हूँ पॉल्यूटेक सिस्टम हैंड विचिंग कंपनी ये भल क्वालिटी अच्छी, बढ़िया स्मूथ भी चलुची। गियर क्वालिटी बढ़िया अच्छी। नेक्स्ट चलते देखा आमर कौन आसी जरिए। यहाँ हूँ बड़ पुली, बिग पुली जोटा आपणकर मेन हूँ या एक्चुअली लोड रेन लाइन यहाँ बहुत हेवी मेटल। यार प्लास्टिक भी मिलूँ, किंतु मुझे रिकमेंडेशन करी प्लास्टिक केवे भी आने कारण आपण गोटे थर इन्वेस्टमेंट करेंगे भल जिनस करेंगे। यार लोड या ही दयाकोरी आप कंप्रोमाइज केवे भी करेंगे। यहाँ किंतु भल क्वालिटी GI भल स्मूथ भी चलो।
तापर नेक्स्ट चलते देखी जा यहाँ हूँ छोटा पुली जोटा सपोर्टिंग रहिबो प्रति 10 फुट रे गोटे गोटे ये रहिबो एटा पूरा स्मूथ चलची ये स्मॉल पुली। चलो तो नेक्स्ट देखिबा कौन आसे एटा हूँ हुक ये पुली एक्चुअली लगा हम देखा यहाँ आम पाखे पुलीर सिस्टम अच्छे आम केमी अलग सिस्टम करवा। नेक्स्ट अच्छी देखा यहाँ हूँ 3mm टोचन यू बोल्ट यहाँ 3mm टोचन सहित टाइट करने बोल्टा लगे। नेक्स्ट आसी आपके बड़ साइज यहाँ 5mm टोचन को टाइट करने यहाँ बोल्टा दरकार। तेणु आपण मोर वीडियो टी लाइक करूँ आउ चैनल टी सब्सक्राइब आउ शेयर करूँ। मु आपन को नेक्स्ट वीडियो रे हमर विंचिंग सिस्टम रो को भाया सेटअप आम लगेगा फिटिंग को भाया करवा ए वीडियो मु आपन संपूर्ण देखेबी। जय जगन्नाथ। आम देखी थे वीडियो रे हमर विंचिंग सिस्टम ए भाया हम तेणु आम चैनल टी फॉलो करूँ। आप नेक्स्ट वीडियो मु आपन को देखेबी। जय जगन्नाथ। एसआर फार्मिंग ओडिशा यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब शेयर एवं लाइक करने को भूलिबे नहीं। जय जगन्नाथ।